रवि मोबाइल रिपेयरिंग की तरफ से ये वीडियो अपलोड किया गया है। अगर आप सभी भाइयों को ये वीडियो अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन घंटी को जरूर ये वीडियो रवि मोबाइल रिपेयरिंग की तरफ से बनाया गया है। अगर आप सभी भाइयों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन घंटी को दबाएं ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर मिल जाए।